किसी ने ये सवाल पूछा है नमाज के मुतालिक कि अगर नमाज में छींक आ जाए और छींक आने पर कोई अल्हम्दुलिल्लाह कह दे तो क्या नमाज फासिद हो जाएगी या नमाज मकरूह होगी या सजदा सौ लाजिम होगा। तो इसका जवाब ये है कि नमाज में अगर छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहना चाहिए, लेकिन अगर कोई कह दे तो उसकी नमाज फासिद नहीं होगी, न मकरूह होगी और ना ही सजदा सौ लाजिम होगा। लेकिन अगर कोई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कह दे तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहने से नमाज फासिद हो जाएगी।